मैम लोग कैमरा यहाँ से ले, यहाँ से मनी करने का ऐसे, हाँ ऐसे लोग कैमरा मेरे पास कोई एक्सपेक्टेशन नहीं था कि आई थॉट फिल्म के बारे में लिखेंगे और ज्यादा से ज्यादा इमरान के बारे में लिखेंगे. But I am so humbled and grateful for the response. Every single person has like said nice things. I don't know if I deserve it, but I'm so grateful. Thank you so much. नहीं कुछ कुछ भी उम्मीद नहीं. बड़े ना बड़े बड़े क्रिटिक्स की बात करें या छोटों की बात करें सब भी लिखा है. हाँ वो छाप छोड़ती हूँ. Yes yes. क्या उम्मीद की थी कि नहीं कुछ भी नहीं था यार. मैं जैसे हमने भी बात किया है पहले and I was just very excited कि मेरी पहली फिल्म आ रही है बाहर. तो उससे ज़्यादा जो भी हुआ I'm very happy. Very happy. Do you think it's a bonus you got noticed? You got appreciation from the film critics? Yes, it is a big bonus because it's always nice to be reviewed well. So I'm just really, really happy and very lucky. And that too where you're having Imran Hashmi in the film? Haan ji, na? So it's like, it's great. So I'm really happy, man. Thank you. Mani Karnika, Kangana ke baad kitni badi fan hai aap aur Kangana ke Kangana se kya umeed hai? Oh, I have loved her since Gangster. Like I've always thought that she brought in a certain a truth and a certain nuance. I mean, she's always brought in nuances to her performance. So I'm very excited to see this film. As an individual, because aap bhi non-filmy background se aati hain, wo bhi bahut admirable hai. Yeah, she's also gone through so much, and she's very honest and she's very brave. So, best of luck to the entire team of Mani Karnika, to Kangana, to everybody, the cast and crew. I hope this is a blockbuster. What next, Shreya? What's there pipeline? Yeah, yeah. Are you eyeing a big shot, big production house, or? It's a little too early. We're still in talks, but when I have something to say, announce, I will. I will. Thank you. Thank you. Yeah, quite excited. I like history, and the film's promo looks very promising. And we've been learning about this particular character since we were in school. Very proud of her, and just waiting to watch the film. I don't know about the vibe and all the stuff, but the promos look huge. They look big, grandiose than the film. और रही बात justify करने की, वो promos में तो justification हो ही गया है. And as you say, the book from the cover page. So the cover page is pretty good. The book अच्छी होगी. दोनों अपनी जगह पे एपिक साइकिल्स है बिकॉज दे अबाउट अ बायोग्राफी ऑफ टू ग्रेट पीपल. वन इज अबाउट बाला साहब ठाकरे द अनक्राउंड किंग ऑफ महाराष्ट्र एंड मनी कर्णिका द झांसी की रानी हम जिसे कहते हैं. तो बहुत ही डिफरेंट मोमेंट है जब कोई लड़की कुछ करती थी तो कहते थे कि तू कौन है भाई रानी और झांसी तो लड़ पड़ेगी. और यहाँ पर होते थे महाराष्ट्र में वही होता था कि क्या भाई ठाकरे साहब है. तो दोनों के लिए एक देर वॉज अ कोट ऑलवेज. सो दोनों में टक्कर तो नहीं कहूँगा. हेल्दी गुड कॉम्पिटिशन एंड होप बोथ द फिल्म्स डू ग्रेट बॉक्स ऑफिस बिजनेस. यूर इज स्टार्टेड वेल फॉर अस एंड आई होप इट कंटिन्यूज. Yeah, yeah, I'm scripting and I've finished Baagi 3 scripting. We'll be, God willing, inshallah, starting in May. So Baagi 3 is on the next, after 3 months I'll be starting. Good to see you, Abhishek. What are you expecting tonight, especially from Mani Karnika? I am expecting fireworks. because it's Kangana, it's Zee Studio, it's a big combination and it's Jhansi Ki Rani. She's my favorite. बहुत कम लोगों को पता होगा दैट आई स्टार्टेड एज अ थिएटर डायरेक्टर. आई एम फ्रॉम नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा एंड आई हैड डन अ प्ले कॉल्ड झांसी यू नो ऑन द झांसी की रानी. सो आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू दिस अडेप्टेशन एंड दिस नैरेटिव ऑफ क्वीन झांसी. वेरी एक्साइटेड. नो आई मीन मेरा ऐसा मानना है कि कोई भी जो व्यक्ति जो अपने
कहानी को नरेट कर सकता है वो डायरेक्ट कर सकता है एंड आई थिंक कंगना इज़ अ वेरी फाइन एक्ट्रेस एंड आई नो दैट शी हैज़ एन इंटरेस्ट इन स्क्रीन प्ले राइटिंग एंड शी इज़ यू नो वेरी मच इनटू फिल्म मेकिंग मुझे उनसे बात करके भी एक बार हुई थी हमारी बात फ़ोन पे एंड आई अंडरस्टूड दैट सो आई थिंक आई हैव हाई होप्स फ्रॉम हर आई थिंक शी विल बी गुड एंड द फैक्ट दैट शी इज़ ऑल्सो एन एक्टर एंड वॉट एन अमेजिंग एक्टर तो उससे मदद ही मिलेगी उनको शेप अप करने में अपना कैरेक्टर जिन्होंने सोचा होगा एज अ डायरेक्टर सो I mean, good luck to her, and I hope that she gets more power after this film. Both Parmanu's expectation is really high. Now you're working on Zoya Factor, if I'm not wrong. Yeah. If you can throw some more light on that. No, the Zoya Factor, sab log jante, it's coming in April, and we're looking forward. It's a different genre for me. Vakt ke saath, of course, hum log aur information denge, but I'm really excited. Jaise Parmanu mele ek naya experience, waisi the Zoya Factor, ekdam hi alag. Experience raha hai mere liye and it was amazing to work with Fox, Ad Labs and Sonam. Now I'm looking forward to that release. We're working hard on it and hopefully people will love it. Okay, the last one. You know, there are so many acting institutes in India, in Mumbai. First of all, Northern America, South. But there's hardly any institute where you can learn production. So what's your take on that? यू नो इन अ वेरी स्ट्रेंज वे मैंने विस्लिंग वुड्स के स्टूडेंट्स के साथ काफ़ी काम किया है एज इंटर्न्स जो आते हैं एंड मैंने देखा है कि विस्लिंग वुड्स के जो स्टूडेंट्स हैं दे हैव बीन वेरी गुड विद प्रोडक्शन मैंने बाकी तो डिपार्टमेंट्स में नहीं काम किया लेकिन प्रोडक्शन के स्टूडेंट्स बहुत आते हैं एड लैब्स जो हमारी कंपनी है जिसने जोया फैक्टर भी प्रोड्यूस किया और तेरे बिन लादेन भी पहले सो हम लोगों ने हर बार विस्लिंग वुड्स के स्टूडेंट्स को लिया एज इंटर्न्स एंड यू नो एज एन हाउस स्टाफ एंड हमारा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा सो मैं वहाँ आपसे थोड़ा डिसअग्री करूँगा मुझे लगता है विस्लिंग वुड्स इज डूइंग अ वेरी गुड जॉब इन गेटिंग दीज पीपल रेडी आई थिंक वी नीड मोर सच इंस्टीट्यूशंस बिकॉज प्रोडक्शन में बहुत ज़रूरत है हिंदी सिनेमा में कि और लोग आएँ मे बी बट प्रोडक्शन इज़ अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग और खासतौर से अब जब कॉन्टेंट ड्रिवन सिनेमा बन रहा है तो एक सर्टन बजट में आपको बनानी है फिल्म विथ प्रोडक्शन वैल्यूज तो आई थिंक आपका ये कहना सही है दैट वी नीड टू इन्वेस्ट मोर लाइक अभी हम लोगों ने थोड़ा इन्वेस्ट करना शुरू किया राइटर्स में बींग अ राइटर माई सेल्फ आई थिंक आई एम सींग अ गुड ग्रोथ इन दैट डिपार्टमेंट सिमिलरली आई थिंक प्रोडक्शन को भी सपोर्ट करना चाहिए एंड स्टूडियोज लाइक जी आई थिंक कैन डू अ ग्रेट जॉब विद दैट अभी जी अपना इन हाउस प्रोडक्शन भी शुरू कर रहा है तो आई एम वेरी श्योर दैट यू नो इट विल बी अ ग्रेट एंड यू नो दे विल डू सम सॉर्ट ऑफ इनिशिएटिव टू हेल्प दिस And I think, apart from institutions like Whistling Woods, which you're right, sometimes people maybe they can't afford it, in-house internship is very important. In studios like Z and, you know, Fox and all these big studios and companies, we should promote young talent and we should promote a culture of learning production in-house. मुझे लगता है बहुत अच्छी पिक्चर है और बहुत अच्छी लग रही है यू नो और मैं अभी विदेश से पहुंचा कल रात को ही मुझे लगा ये पहले पिक्चर देखता हूं और मैं मुझे लगता है पब्लिक को उम्मीद जैसे उसको पूरी करेंगे और कंगना बहुत अच्छा लग रही है पिक्चर में एंड आई थिंक सो इट ये साल एक्चुअली बहुत अच्छा है उरी जैसे मुझे बहुत अच्छी लगी पिक्चर मैं पिक्चर लंदन में देखा था एंड आई थिंक सो ये साल इतना अच्छा हम लोग का चालू है दिस विल ब्रेक ऑल गुड रिकॉर्ड्स उसी क्रिएटिव आदमी ना हर फील्ड में अच्छा होता है चाहे वो डायरेक्शन में हो चाहे वो एक्टिंग में हो वो कब कौन सी बड़ी कितनी हो जाए किसी को नहीं पता बट डेफिनेटली शी इज डन अ गुड जॉब ओके उसके अलावा आपके प्रोडक्शन से भी प्लीज मेक मी करेक्ट अबाउट योर नॉन सिंगल वॉशर जी आल्सो कमिंग विद राइफल मैन देखिए कि आज इतनी बड़ी पिक्चर की बात हो रही है दूसरी पिक्चर का बात करना अच्छा नहीं है इस पूरा संदेश इसको जाना चाहिए और रसगुल्ले खाने चाहिए थैंक यू सो मच डॉक्टर